नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो इन्फिनिक्स स्मार्ट 20 का फ़ोन, तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में ऑयलूम प्रॉब्लम यानी कि साउंड प्रॉब्लम, तो उस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करेंगे इस वीडियो में लाइव प्रूफ सेटअप करके आपको बताने वाले हैं। लेकिन आपको शुरू से एंड तक वीडियो में बना रहना। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करिए, थोड़ा ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे स्क्रॉल कर लेना है। तो ऊपर की तरफ आप स्क्रॉल करते हैं तो नीचे साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन मिलेगा। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे DST ऑप्शन मिलेगा, DTS साउंड का, इस पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट स्मार्ट है, इस पर आपको क्लिक रहना चाहिए। नीचे का ऑप्शन आप में ऑन है तो इसको बंद करके एक बार बैक हो जाना। बैक होने के बाद साउंड वाले नीचे का ऑप्शन इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद फर्स्ट वाला ऑप्शन हमें ऑन है तो इसको भी बंद कर देना। बंद करने के बाद बैक आइए, पूरा बैक आइए 2 बार। सर्च बार ऊपर देखने को मिलेगा, सर्च बार पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च कर लेना MONO लिख के, मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। मोनो ऑडियो आप में बंद है, इसको ऑन करना है। इसके बाद नीचे ऑप्शन मिलता है साउंड का, आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। जहाँ पे बेहतर साउंड मिलता है पहले आप वहाँ पे जो है रिंगटोन कुछ भी बजा के साउंड में देख लीजिए। जहाँ पे अच्छा आवाज़ देखने को मिलता है वहाँ पे ला जाके छोड़ देना। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक